So what is the meaning of endorsement? Who are endorser and what is who are endorsee? Who is going to tell me about it? Raise your hand. Raise your hand. Yeah. Tell me. Okay. Some endorsement is the process by which the document is signed by the maker and it transferred to the pay. Okay. And the person who signed the instrument for the negotiation is called the endorser, and the person to whom the signed instrument is transferred is known as the endorsee. Okay. So, very good. And I guess the point is clear to all of you who are endorser, what is the meaning of endorsement and who are endorsee. And the legal provisions regarding to the endorsement, that is clear to all of you? This point is clear to all of you, legal provisions of regarding endorsement? Okay. Yes. And regular forms of the endorsement, like for the married women, partnership firm, agent. And I guess we all only did till agent, only did till partnership firm. Hai na? Utna hi kiya tha na hum logon ne? Usse aage nahi kiya tha na? Yes, ma'am. Okay. So the regular forms of the endorsement. Let's start with this. Okay. So regular form of the endorsement, what is the meaning of regular form of the endorsement? That which one is the valid endorsement, right? If there is an irregular endorsement, it means it is invalid and it is not going to accept by the party, or it is not going to basically work like a negotiable instrument. It will be basically declined, or we can say it is a kind of forged. Jaise check mein agar humne galat sign karke de diya, so it will consider as the forged check, right? Galti se ho gaya, so you have to just rectify it. You don't rectify everything in that. There is some material alteration, which we already discussed. But the check will be bounced or it will be rejected, right? So the same thing, it will not bounce. Bounce is the situation where the if there is no money in the payer's account, in that situation, the check will be bounced. So I'm not saying about it, but let me tell you that the regular form of endorsement, it means that when the endorsement is the correct, right? Endorsement jab aapka sahi hoga. So first one is the married women. If a check or bill of the exchange is payable to a married woman, theek hai, jab ek lady she is married, tab endorsement kis tarike se kiya ja sakta hai. So here there is the two situation. I guess everyone has book. Sabke paas kitab hai? Yes, ma'am. Book sabke paas hai. So I guess you all are able to see from the book, right? So just open the chapter endorsement and see it in the regular forms of endorsement. Okay. So the first one is pay kaun hai aapka? Kisko milega? Mrs. Asha Gupta ko. Theek hai? Payable hai jo ek lady jo hai, if she is a married, then how we can write the name? How we are going to endorse it? That is written here. The pay, she is Mrs. Asha Gupta, right? And the regular endorsement kis tarike se ho sakta hai? Regular endorsement mein aap likh sakte ho Asha Gupta or ब्रैकेट में मिसेस. सो ऑलवेज रिमेम्बर द सरनेम इज एक्सक्लूडेड, राइट? एक्सक्लूड किया जाता है. अगर आपको लिखना है तो उसका एक तरीका होता है. नॉट सरनेम, इट्स प्रीफिक्स. मिस्टर, मिसेस, एनीथिंग लाइक दिस, मिस, दीज. सो इन दिस सिचुएशन मिसेस जो है, वी हैव टू बेसिकली राइट इट इन द ब्रैकेट और आगे हम लिख सकते हैं आशा गुप्ता. So and in that situation, that is the regular endorsement and it is payable to the Asha Gupta, right? And the next one, that is the irregular endorsement. Ab irregular kab hoga? When we are writing only Mrs. Asha Gupta like this, what is written in the irregular endorsement? We are not putting Mrs. in bracket. So in that situation, it is, we can say irregular endorsement. What is the situation which I already told you that the prefix and suffixes is excluded? This is because we cannot able to do the regular endorsement in that way. Theek hai? So Mrs. is not written in the bracket. That's why it becomes the irregular endorsement. Next one is Srimati R.K. Gupta. So R.K. Gupta, obviously, it's R.K. Gupta hai, Srimati R.K. Gupta, she is a wife of R.K. Gupta. Ye naam se suggest ho raha hoga, jaise aap logon ne suna hoga, Mrs. Singhania, Mr. Singhania. So why they are using such kind of term? Because Mrs. Singhania is saying that she is a wife of Mr. Singhania, right? So here the same situation is like Srimati R.K. Gupta is written over here. So how you are going to do the regular endorsement? How we can going to write about it? So in the case of the regular endorsement, either you can use the name of a wife, ya to aap yahan par unki wife ka naam use kijiye,
तो आर के गुप्ता की जो वाइफ है उनका नाम क्या है? प्रभा गुप्ता. और प्रभा गुप्ता को ही हम क्या बोल रहे हैं? श्रीमती आर के गुप्ता. तो प्रभा गुप्ता और उसके नीचे ब्रैकेट में यू हैव टू राइट और मेंशन द कंडीशन लाइक वाइफ ऑफ मिस्टर आर के गुप्ता. आप ये लिख सकते हैं रेगुलर एंडोर्समेंट में. और यू कैन राइट प्रभा गुप्ता एंड इन ब्रैकेट यू कैन राइट श्रीमती आर के गुप्ता. So this is the way of endorsement. Like you have to use the name of the lady whom you are basically giving or paying the amount, right? So in the Prabha Gupta is written and in the bracket, what you can do, you can write that she is a wife of R.K. Gupta, wife of R.K. Gupta, Mr. R.K. Gupta or Srimati Prabha Gupta bracket mein Srimati R.K. Gupta. Matlab ye show kar raha hai ki ye R.K. Gupta ki wife hai, Srimati R.K. Gupta, aur ye word aap list bhi sakte ho. And what will be happen in the case of the irregular endorsement? If you are writing Srimati R.K. Gupta, ya sirf R.K. Gupta, it is a not a regular endorsement. It will become the irregular endorsement. So I guess the point is clear to all of you, the first situation? Yes, ma'am. First situation is clear? Okay. Yes, but there is a one more situation when a woman, she is unmarried and then after that she is married. So in that situation, what will be happen? For example, if there is a woman whom the payment has to be done, matlab jisko payment karna hai, lekin at the time period of maturity period, wo kya hua? She basically got married. So in that situation, how you are going to do the endorsement work? So yahan par jaise ki Miss Asha Rastogi thi, now married to Mr. S.C. Gupta. Ab unhone shaadi kisi kar li? S.C. Gupta se shaadi kar li. She may endorse as follows. Ab isko kaise endorse kar sakte hain? Yes. So here the situation is that Miss Asha Rastogi, now she married to Mr. S.C. Gupta. So how you are going to endorse it? Theek hai? So here you can write the name Asha Rastogi and you can, in bracket, you can mention that condition that now Mrs. S.C. Gupta. Theek hai? Ab jo Asha Rastogi, matlab aap apni unka purana naam use kar rahe ho, Asha Rastogi, aur bracket mein aap likh rahe ho ki wo ab kya hai? Now Mrs. S.C. Gupta. ठीक है. और देर आर टू टाइप्स हाउ यू आर गोइंग टू एंडोर्स इट. अ सेकेंड वे यू कैन राइट आशा गुप्ता. नाउ यू आर यूजिंग द सरनेम ऑफ हिज हस्बैंड आशा गुप्ता एंड यू कैन इन ब्रैकेट यू कैन राइट और फॉर्मरली मतलब पहले थी कौन ये आशा रस्तोगी. सो आई गेस दिस पॉइंट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू दैट हाउ द एंडोर्समेंट वर्क इज डन हियर. आई गेस द पॉइंट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू. Yes, ma'am. Okay, so we already discussed, but because I just need to complete this topic, so I am just doing some revision work and we'll start with the whole. We'll complete the whole point in this. Now, the next one is illiterate person. Turn on your camera. I'm not going to repeat it again and again. Okay, so illiterate person, what will be happen here? If the payee of the negotiable instrument is an illiterate person, yani jinko payment karna hai, that person is illiterate, yani wo padha likha nahi hai, yani he or she is not able to sign with his name either in Hindi or in English. So, aise situation mein, what will be happen? Obviously, we have to expect this thumb impression, yani ki angutha lagwana padega. So, if the payee of the negotiable instrument is an illiterate person, he may endorse the instrument by affixing his thumb impression thereon. Matlab usme unko thumb impression dena padega. It should be duly witnessed. Aur iske liye koi na koi witness honge jo attest karenge that jo bhi attest karenge, he will write his own address. Like the thumb impression of A is here. A ne thumb impression diya. नीचे में attested लिख करके कौन है ये XYZ advocate है और कहाँ रहते हैं, where he is living. Like 111 New Civil Lines, Lucknow. So this is how this situation will be done in the case of the illiterate person. जो thumb impression दिया जाएगा, जो thumb affix किया जाएगा, यहाँ पर उसको क्या करेंगे हम लोग? यहाँ पर attestation होगा, इसका attest किया जाएगा. और जो भी attest करेगा, वो यहाँ पर लिखेगा कि it is witnessed by, ये इनके द्वारा witness किया गया है. So I guess this point is clear to all of you. Okay, next one is the partnership firm. In the situation of the partnership firm, the name of the firm must be signed by the person. Yani ki jo firm ka naam hai, wo zarur hoga aapke sign mein. Theek hai? In the case of the partnership firm, the name of the firm must be signed. Isko underline kijiye is line ko. In case of the partnership firm, the name of the firm must be signed by the person.
ठीक है, अब वो पर्सन कौन कौन हो सकता है जो साइन करेगा, आइदर द पार्टनर और मैनेजर और ईटीसी सेक्टर लगाइए, यहाँ तक ईटीसी तक आप लोग अंडरलाइन कीजिए, यहाँ तक कीजिए इसको, ठीक है। अब यहाँ पर ये कौन होंगे, पार्टनर या मैनेजर जो ड्यूली ऑथराइज्ड होंगे कि वो साइन कर सकते हैं किसके बिहाफ में, फर्म के बिहाफ में, पार्टनरशिप फर्म के बिहाफ में जो साइन करते हैं कर सकते हैं, दैट इज बेसिकली ऑलरेडी वो क्या होंगे, ऑथराइज्ड पर्सन होंगे, ठीक है। याद रखिएगा इस चीज को कि इन द केस ऑफ द पार्टनरशिप, इन द केस ऑफ द पार्टनरशिप फर्म, द नेम ऑफ द फर्म मस्ट बी साइंड बाय पर्सन आइदर द पार्टनर और मैनेजर एंड दीज पीपल आर रिस्पॉन्सिबल फॉर व्हाट दीज पीपल आर ड्यूली ऑथराइज टू साइन ऑन बिहाफ ऑफ द पार्टनरशिप फर्म। अब एग्जाम्पल में देखिए कि एक चेक है जिसको पे किसको करना, चेक पेबल टू एम एस किशन चंद राजा राम मे बी इंडोर्स एनी ऑफ द फॉलोइंग वीज, ठीक है। यहाँ पर एम एस किशन चंद राजा राम को बेसिकली चेक देना है, पे करना है, और ये इंडोर्स होगा किस तरीके से, देखिए फॉर किशन चंद राजा राम, और ये क्या है, ये राजा राम का पार्टनर है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका पर प्रो किशन चंद राजा राम, और ये कौन है, बेसिकली किशन चंद, ये किशन चंद राजा राम, और नेक्स्ट में है फॉर और आई गेस दिस पॉइंट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू, लाइक हाउ वी आर गोइंग टू गिव द चेक, हाउ वी आर गोइंग टू गिव चेक टू किशन चंद राजा राम। तो यहाँ पर आप इंडोर्स करने का तरीका क्या है, आप किशन चंद राजा राम को दे रहे हैं, राजा राम पार्टनर है, अच्छा आई गेस किशन चंद राजा राम दिस इज अ पार्टनरशिप फॉर्म, ठीक है, और यहाँ पर राजा राम जो है ही इज अ पार्टनर एंड ही इज राइटिंग इट, और किशन चंद राजा राम, और यहाँ पर कौन है ये किशन चंद जो ले रहा है इसको, चेक को ले रहा है, या फिर आप किशन चंद राजा राम हरीश चंद जो है वो कौन है, मैनेजर है। So here you can write, first you have to write the name of the partnership firm, then who is taking that, basically check the name of that person and what the designation is. You have to write in this way. I guess this point is clear to all of you. कि यार पहले आप partnership firm का नाम लिखिए, उसके बाद नीचे कौन इस check को ले रहा है उसका नाम, जैसे यहाँ राजा राम कौन है, partner है, और next में हरीश चंद कौन है, manager है। So that can be right in this way. But अगर दो partners जो हैं वो sign करते हैं without showing that they are the partners in the firm, the endorsement will not be the regular one. लेकिन अगर वही check लेने के लिए दो लोगों ने sign कर दिया, दो लोगों का sign चला गया और वो दोनों ये दिखा रहे हैं कि they are not the partners in the firm. मतलब if those two partners belong to the same firm and they are signing it separately by showing it, then in that situation the endorsement will become irregular. क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया, क्लियर? यस मैम। ओके ओके, सो नेक्स्ट वन इज ओके, सो नेक्स्ट वन इज एजेंट। एजेंट, अ पर्सन मे ऑथराइज हिज एजेंट टू एंडोर्स द चेक ऑन हिज बिहाफ, लाइक एजेंट इज अ काइंड ऑफ पर्सन हु इज बेसिकली डूइंग द वर्क ऑन द बिहाफ ऑफ सम अदर पर्सन, ठीक है। तो हम एजेंट रख लेते हैं, जैसे कि आप लोग देखते होंगे कि LIC करवाने के लिए LIC ने बहुत सारे एजेंट को रखा है, कि एजेंट क्या करते हैं, वो LIC के प्रीमियम और LIC के लिए लोगों को बोल सकते हैं ना कि वो प्रीमियम सेल करने के लिए उन्होंने एजेंट रखा है। तो यहाँ पर सेम सिचुएशन है कि अगर कोई पर्सन जो है जो ऑथराइज है और वो एक एजेंट है इंडोर्स करने के लिए चेक ऑन हिज बिहाफ, उनके बिहाफ में वो इंडोर्स कर सकता है चेक, तो वो एजेंट है। और जो एजेंट होंगे शुड देयरफॉर यूज द वर्ड फॉर, हमेशा याद रखिएगा दे ऑलवेज यूज द वर्ड फॉर, बिकॉज दैट इंस्ट्रूमेंट इज नॉट फॉर द एजेंट बट ही इज बेसिकली ऑथराइज टू टेक दैट, वो लेने के लिए पेमेंट लेने के लिए दैट पर्सन इज ऑथराइज। तो यहाँ पर ऑलवेज इन द केस ऑफ द एजेंट द वर्ड व्हाट विल बी यूज दैट विल बी फॉर एंड ऑन बिहाफ ऑफ, या तो फॉर यूज कीजिएगा और नेक्स्ट क्या यूज कीजिएगा, ऑन बिहाफ ऑफ, ठीक है, ऑन बिहाफ ऑफ, फॉर, पर प्रोक्योर, यहाँ पर प्रो यूज कर सकते हैं, पर प्रो, ठीक है, पर प्रोक्रिनेशन के लिए पर प्रो, ठीक है, पर प्रोफेशनल, ओके। सो व्हाट यू ऑल हैव टू डू, आई थिंक क्लियर, सबको क्लियर हो गया,
यहाँ तक समझ में आया. इन द केस ऑफ द एजेंट वी ऑलवेज यूज व्हाट फॉर एंड ऑन बिहाफ ऑफ. यस अभिजीत, यस अभिजीत, आई एम नॉट एबल टू हियर यू व्हाट यू आर सेइंग. साइन किसका होगा, एजेंट का होगा साइन, लेकिन यहाँ पर तो पेयर का होता है ना, जो आपको पे करता है, तो साइन तो पेयर का होगा, लेकिन आपको लिखना क्या है, मेंशन क्या करना है एंडोर्समेंट के लिए, क्योंकि आप किसी को इंडोर्स कर रहे हो ना, तो जिसको आप इंडोर्स कर रहे हो उसके बारे में लिखोगे, तो वहां पर आप एजेंट का नाम लिखोगे. ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट लिखिए. यहाँ पर क्या है, देखिए, क्लियर हो गया अभिजीत? अभिजीत, हाँ. सो अ पर्सन ने ऑथराइज हिज एजेंट, अपना एक एजेंट रख सकता है कि वो इंडोर्स करेगा चेक ऑन हिज बिहाफ, एंड जो एजेंट होंगे वो हमेशा यूज करेंगे वर्ड फॉर एंड ऑन बिहाफ ऑफ और ऑन बिहाफ ऑफ, पर फिर पर प्रो एटसेट्रा आप इंडोर्समेंट के लिए यूज कर सकते हैं. ये क्या इंडिकेट करेगा, दैट ही इज साइनिंग एज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ हिज प्रिंसिपल, नॉट प्रिंसिपल हिमसेल्फ. यहाँ पर साइन उसी का ही होगा, यहाँ जो साइन होगा वो आपके एजेंट का होगा, क्योंकि वो किसी के बिहाफ में ले रहा है, लेकिन यहाँ पर फॉर और ऑन बिहाफ ऑफ वो मेंशन करेगा. तो प्रिंसिपल एजेंट रिलेशनशिप में यही होता है, यू आर बेसिकली वर्किंग ऑन बिहाफ ऑफ द प्रिंसिपल, राइट? सो इन द एंडोर्समेंट विच विल इंडिकेट दैट ही इज साइनिंग, ठीक है, एंड एज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ हिज प्रिंसिपल, मतलब वो एक रिप्रेजेंटेटिव की तरह शो करेगा, नॉट एज अ प्रिंसिपल हिमसेल्फ. वो ये नहीं दिखाएगा कि मैं ही इस चेक के लिए पेमेंट लूंगा, आई एम नॉट द प्रिंसिपल. ही विल नॉट शो दैट ही इज प्रिंसिपल, बट ही विल शो दैट ही इज एजेंट एंड ही इज वर्किंग फॉर सम प्रिंसिपल, राइट? तो अगर पेइंग बैंकर को डाउट हुआ कॉम्पिटेंस ऑफ पर्सन के कॉम्पिटेंस में, साइनिंग में पर प्रो प्रिंसिपल, ही शुड मेक अ नेसेसरी इंक्वायरी एज वेल. सो बैंक इज गोइंग टू मेक द नेसेसरी इंक्वायरी बिफोर मेकिंग पेमेंट इफ ही हैव एनी डाउट इन दैट सिचुएशन. ठीक है, सो व्हाट विल बी द रेगुलर एंडोर्समेंट, व्हाट विल बी द रेगुलर एंडोर्समेंट, रेगुलर एंडोर्समेंट कैसे होगा? तो देखिए यहाँ पर रेगुलर एंडोर्समेंट और इररेगुलर एंडोर्समेंट का एग्जाम्पल दिया हुआ है. प्रिया, रोहित, आशुतोष, राजवी एंड आकाश, टर्न ऑन योर कैमरा. ओके, so what is given here, that Ramchandra, Krishna Chandra, agent और bracket में manager लिखा हुआ है. ठीक है, so for on the behalf of Ramchandra, Ramchandra के behalf में कौन check ले रहा है, Krishna Chandra ले रहा है. ठीक है, और Krishna Chandra कौन है, agent है या फिर वो manager है, मतलब manager को भी आप agent की तरह कह सकते हो कि आप मेरे बदले check लीजिए, company के checks आप लीजिए, कुछ भी ऐसा हो सकता है. तो यहाँ पर जो रेगुलर एंडोर्समेंट होगा वो कैसे होगा, फॉर और ऑन बिहाफ ऑफ और पर प्रो, यहाँ से कोई भी वर्ड यूज कर सकते हो, फॉर रामचंद्र और ऑन बिहाफ ऑफ रामचंद्र, पर प्रो रामचंद्र. आई बात समझ में, क्लियर हो सबको यहाँ पर? ठीक है, तो फॉर रामचंद्र यूज कर लो या फिर ऑन बिहाफ ऑफ रामचंद्र और ये यूज कर सकते हो पर प्रो रामचंद्र. रामचंद्र के लिए यहाँ चेक कौन ले रहा है, कृष्णचंद्र, और कृष्णचंद्र आखिर कौन है, ही इज एन एजेंट और मैनेजर. तो दिस इज बेसिकली, इसको हम कहेंगे रेगुलर एंडोर्समेंट, जहां पर प्रिंसिपल का नाम लिखा हुआ हो, अगर एजेंट उसके बिहाफ में एंडोर्समेंट जो है वो करवा रहा है, अगर किसके बिहाफ में, प्रिंसिपल के बिहाफ में. इरेगुलर एंडोर्समेंट में क्या होगा ये देखिए, इरेगुलर एंडोर्समेंट में कृष्णचंद्र जो है वो एजेंट है, उसने अपना नाम लिखा और नीचे लिखिए एजेंट ऑफ रामचंद्र. नो, दिस इज नॉट गोइंग टू वर्क, कि आप रामचंद्र के एजेंट हैं, इस तरीके से आपको मेंशन नहीं करना है. आप रामचंद्र का नाम फर्स्ट में लिखना है, फिर आप अपना नाम लिखेंगे, मतलब एजेंट अपना नाम लिखेगा, और उसके बाद यहाँ पर वो अगर वो एजेंट या मैनेजर है तो दे हैव टू राइट अबाउट द डेजिग्नेशन. सो दिस इज अ वे ऑफ द रेगुलर एंडोर्समेंट. इन द इरेगुलर एंडोर्समेंट यू आर गोइंग टू राइट योर नेम एंड यू आर गोइंग टू मेंशन इट इन द ब्रैकेट दैट यू आर द एजेंट ऑफ रामचंद्र. इट इज इरेगुलर एंडोर्समेंट. क्लियर हो गया बात, समझ में आया? ओके, नाउ व्हाट विल बी हैपन इन द जॉइंट स्टॉक कंपनीज एंड द अदर इंस्टीट्यूशन. ओके, सो जॉइंट स्टॉक कंपनीज, यहाँ जो कंपनीज के सिचुएशन में क्या होगा, इन केस ऑफ द जॉइंट स्टॉक कंपनीज, इंस्टीट्यूशंस और एसोसिएशन, एंडोर्समेंट शुड बी मेड बाय
persons who are duly authorized to sign on behalf of these institutions. जो सिग्नेटरी होगा मस्ट गिव हिम द कैपेसिटी ऑफ ऑफिशियल पोजीशन, मतलब कोई ऑफिशियल पोजीशन पे होना चाहिए, टू इंडिकेट हिज ऑथोरिटी टू साइन, मतलब वो साइन क्यों कर रहा है, वो ऑथराइज्ड पर्सन होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए किस तरीके से इंडोर्समेंट हो रहा है, तो यहाँ पर भी आप पर, प्रो, बिहाफ और ये सब लिखोगे, क्योंकि आप यहाँ पर किसी पर्सन के बिहाफ में नहीं, आप यहाँ पर कंपनी के बिहाफ में, एसोसिएशन के बिहाफ में एंड इंस्टीट्यूशन के बिहाफ में क्या कर रहे हो, आप इंडोर्समेंट कर रहे हो, इंडोर्समेंट ले रहे हो, जो भी इंडोर्स हो रहा है वो आप देख रहे हो। तो यहाँ पर जैसे कि फॉर बुक स्टोर्स लिमिटेड, इट इज अ पब्लिक लिमिटेड कंपनी, और रामनाथ जो है वो इंडोर्समेंट ले रहे हैं, यहाँ पर रामनाथ अपना नाम लिखेंगे और ब्रैकेट में रामनाथ या तो डायरेक्टर हो सकते हैं, मैनेजर हो सकते हैं, सेक्रेटरी या फिर अकाउंटेंट, तो यहाँ ब्रैकेट में वो अपना डिजिग्नेशन लिखेंगे। द सेम सिचुएशन ऑफ द एजेंट, बट हियर यू आर गोइंग टू राइट द फर्स्ट नेम ऑन द नेम ऑफ द, किसके नाम पे आप लिखिएगा, आप नाम लिखिएगा अपने इंस्टीट्यूशन, एसोसिएशन या कंपनी का नाम सबसे ऊपर, और आप इनके कंपनी के बिहाफ में अगर ले रहे हो तो कंपनी का नाम लिखोगे, फॉर बुक स्टोर लिमिटेड, Purpro Books Store Limited on behalf of Book Store Limited, ऐसे लिखना है आपको, क्लियर हो गया। एजेंट में इसमें ये डिफरेंस है कि वहां एजेंट जो है वो अपने पर्सन प्रिंसिपल का नाम लिख रहा था, यहाँ पर आप कंपनी का नाम लिखोगे, इंस्टीट्यूशन या फिर एसोसिएशन का नाम लिखोगे। सो वॉट इज द रेगुलर एंडोर्समेंट, क्या एग्जाम्पल पहला था, आई गेस क्लियर हो गया होगा। सेकेंड एंडोर्समेंट कैसे हो सकता है, द नेशनल न्यूज एजेंसी लिमिटेड, मतलब आपने यहाँ पर अपने कंपनी का नाम लिख दिया, दैट इज अ पब्लिक कंपनी, और नीचे आर सहाय कौन है, ही इज अ मैनेजिंग डायरेक्टर। नेक्स्ट में लिखिए फॉर जवाहरलाल नेहरू मेमोरियल कॉलेज, इट इज अ कॉलेज एंड एक्स वाई जेड, ही इज अ प्रिंसिपल। नेक्स्ट वन इज द मर्चेंट एसोसिएशन ऑफ नॉर्दर्न इंडिया, देन एबीसी एंड ही इज अ सेक्रेटरी। तो ऑल दीज आर बेसिकली द एग्जाम्पल ऑफ द What example? ये आपका regular endorsement का example है, जहां पर आपको पहले company का नाम, फिर खुद का नाम and अपना designation लिखना है। So I guess this point is clear to all of you. Yes, ma'am. But यही चीज आप देखिए, जब irregular endorsement हो रहा है, when there is irregular endorsement, in that situation what will happen, that the first name is written of the, मतलब जो एजेंट की तरह काम कर रहा है एक इंस्टीट्यूशन के लिए, एसोसिएशन के लिए, एक इम्प्लॉय की तरह काम कर रहा है, कुछ भी अगर उनका डिजिग्नेशन है, जैसे यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू मेमोरियल कॉलेज के एक्स वाई जेड प्रिंसिपल है, तो प्रिंसिपल का नाम पहले आ गया एक्स वाई जेड, फिर उनका डिजिग्नेशन एंड आफ्टर दैट दे आर राइटिंग दैट द कॉलेज नेम, सो दिस इज द इरेगुलर एंडोर्समेंट। एंड द सेम सिचुएशन इज देयर इन द एबीसी, इज द नेम ऑफ द पर्सन, ही इज द सेक्रेटरी ऑफ व्हाट, मर्चेंट एसोसिएशन ऑफ नॉर्दर्न India. So first you have to write the name of the company for whom you are basically taking or endorsing. Endorsement ho raha hai. So aap apna pehle company ka naam likhe, phir khud ka, phir designation. Yes, Ashutosh. Yes, Ashutosh. Yes, ma'am. Boliye, kuch bol rahe the aap? No, ma'am. Nothing. Okay. So I guess this point is clear to all of you. Chaliye. Next yes, one ma'am. Is the liquidator. Liquidator. अच्छा, हु इज लिक्विडेटर, बिकॉज यू ऑल आर इन बी कॉम, आई गेस एवरी वन नोज हु इज लिक्विडेटर, रेज योर हैंड, हु इज लिक्विडेटर, हु इज लिक्विडेटर, यस प्रिया मैम, ड्यूरिंग द लिक्विडेशन ऑफ द कंपनी द पर्सन हु लिक्विडेटेड इज नोन एज लिक्विडेटर, गुड, यस राजवी, ma'am, liquidated is a person who sell all the assets and pay off the liability at the time of liquidation of the company. Yes, exactly. In the case when your company is dissolving, either for any of the situation, either your company is dissolved because of the bol sakte, because of the losses or because of any of the thing, when your company is winding up, aapka jab company wind ho raha hai, situation mein aapko assets aur jo liabilities hai usko kya karna hota hai, calculate karte hain, और फिर आप अपने सिक्योर्ड क्रेडिटर को पैसे देते हैं, फिर आपके अनसिक्योर्ड जो क्रेडिटर्स उनको पैसे देते हैं। आई गेस दीज पॉइंट्स आर क्लियर टू ऑल ऑफ यू। हु आर द लिक्विडेटर, द पर्सन हु इज अपॉइंटेड एट द टाइम ऑफ द लिक्विडेशन ऑफ द कंपनी। जब कंपनी लिक्विडेट होता है तो उस समय पे हम किसी को कंपनी के लिक्विडेशन के लिए किसी पर्सन को अपॉइंट करते, एक ऑफिशियल रिसीवर हमें मिलता है।
So if a company is liquidated and an official receiver is appointed, the letter will be signed on the behalf of the company as follow. So यहाँ पर company के behalf में वो liquidator जो है वो sign करेगा. जैसे Ajit Trading Corporation, that is basically liquidated. So how they are going to do the endorsement वो for Ajit Trading Corporation Limited in liquidation, you have to write that this company is in the liquidation form. मतलब खत्म हो रही है company, liquid form में जा रही है company. ठीक है? And नीचे कौन person है जो liquidator है? That person is Ram Prakash. So Ram Prakash is written and his designation is written. Always remember the person whom the thing is endorsed. Like whatever is the thing, like कुछ भी अगर आपका instrument है अगर उसको endorse किया जा रहा है या तो कंपनी के नाम पे किस कोई और उसको ले रहा है तो ऐसे सिचुएशन में पहला जो आपका लाइन होगा दैट विल कंसिस्ट द नेम ऑफ द कंपनी ओनली. सो हियर इन द दिस पॉइंट आल्सो वी आर एबल टू सी दिस दैट द अजीत ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन लिमिटेड इज इन द लिक्विड फॉर्म. नाउ इट इज इन द लिक्विडेशन प्रोसेस. सो व्हाट द लिक्विडेटर इज गोइंग हाउ ही इज गोइंग टू डू द थिंग लाइक हियर द नेम इज रिटन लाइक दिस फॉर अजीत ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन लिमिटेड इन लिक्विडेशन एंड देन राम प्रकाश द नेम ऑफ द पर्सन हु इज द लिक्विडेटर. सो यू हैव टू राइट इन दिस वे. ओके आई गेस लिक्विडेटर इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू. व्हाट अबाउट द एग्जीक्यूटर हु आर दे? रेज़ योर हैंड बताइए एग्जीक्यूटर कौन है. यस अभिषेक. A person who is appointed by the will. हाँ very good. Yes, Priya. I'm the person who is appointed by the will to maintain the assets of the deceased person. Okay, good. ठीक है. So basically, executor is a basically appointed in the case when the person is died. ठीक है. जब person की death हो गई, if an executor is appointed on the death of a person, he will endorse the checks payable to the deceased as follows. अब वो endorse करेगा. Deceased person ke payable check ko, matlab he will be endorsed it because that person is died. So, yahan par aap kaise likhiyega? Yahan par kaise likhna hai? R.S. Sharma. R.S. Sharma is the name of the R.S. Sharma, executor of the late Govind Ram Sharma. So, R.S. Sharma apna naam likhenge aur wo kaun hai? He is the executor of late Govind Ram Sharma. Agar ek se zyada executors ko basically appoint kiya gaya, administrators ko appoint kiya gaya, so one of them may endorse as follows. So, usme se koi ek jo person hoga, wo bhi endorse kar sakta hai. Kaise karega? For self and co-executor. Co इसलिए क्योंकि और भी लोग हैं executor. Co-executor of the late Govind Ram Sharma और नीचे आप लिखेगा R.S. Sharma. ठीक है. So यहाँ पर जो endorsement होगा that can be possible in the two ways. Either you are going to write your name that R.S. Sharma and who is he? He is the executor. He is the executor of late Govind Ram Sharma. आई बात समझ में? तो यहाँ पर द फर्स्ट वे ऑफ एंडोर्समेंट इज यू हैव टू राइट द नेम ऑफ द एग्जीक्यूटर. यहाँ एग्जीक्यूटर का नाम होगा पहले, उसके बाद फिर एग्जीक्यूटर ये किसका है? तो ही इज द एग्जीक्यूटर ऑफ लेट गोविंद राम शर्मा. द नेक्स्ट वन इज इफ देयर इज मोर देन वन एग्जीक्यूटर. अगर एक से ज्यादा एग्जीक्यूटर्स है तो ऐसे सिचुएशन में ओनली वन of them may endorse as follows. एक को हम किसी तरीके से एक जो है endorse कर सकते हैं एक को. For self or co-executor of late Govind Ram Sharma, यहाँ पर मतलब या तो co-executor होंगे वो किसके? Govind Ram Sharma के. और इनका नाम क्या है? R.S. Sharma. So this is basically the work. So this is a way of endorsement in the case of the executor. Now there is a next type, that is trustees. ठीक है. If a check is payable to the trustees late Govind Ram Sharma, both of all them will sign as follows. अगर both trustees को अगर ये check जो है वो जाना है, if a check is payable to the trustee, अगर trustee को जाना है of the late Govind Ram Sharma के trustees को जाना है ये check, तो यहाँ पर both और all of them are sign as follows. तो इसमें सारे लोग जो होंगे वो sign करेंगे. ठीक है. Both or all of them will sign as follows. R. Gupta, he is a trustee of late Govind Ram Sharma. S. Gupta, मतलब सब लोग अपना अपना sign करेंगे. अगर यहाँ पर जो trustee है उनको check जाना है और वो trustee किसके है? Late Govind Ram Sharma के. तो ऐसे situation में आपके इस तरीके से सब लोगों का नाम आपके endorsement में use होगा.
क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया सबको यहाँ तक? ट्रस्टीज, एग्जीक्यूटर्स, एजेंट्स, पार्टनरशिप, ज्वाइंट स्टॉक कंपनीज, इलिटरेट पर्सन, मैरिड वुमेन, ये सारा क्लियर हो गया एवरीवन? एवरीवन ओके. नेक्स्ट वन इज अ काइंड्स ऑफ एंडोर्समेंट. काइंड्स ऑफ एंडोर्समेंट, सो आई गेस वी ऑलरेडी डिड दिस पॉइंट, हम लोगों ने पहले ही कर लिया है इसको, कर लिया है ना? यस मैम. काइंड्स ऑफ, काइंड्स ऑफ, चलिए ओके. सो काइंड्स ऑफ एंडोर्समेंट में यहाँ पर पहला है दैट इज एंडोर्समेंट इन ब्लैंक. ठीक है, एंडोर्समेंट इन ब्लैंक. अगर इफ द एंडोर्सर साइन हिज नेम ओनली, अगर उसने सिर्फ अपना नाम साइन किया एंडोर्सर ने, द एंडोर्समेंट इज सेड टू बी ब्लैंक. मतलब सिर्फ साइन है, उसके अलावा और कुछ भी नहीं है, ओनली साइन इज देयर, देन दैट एंडोर्समेंट इज बेसिकली सेड टू बी इन ब्लैंक. मतलब वो ब्लैंक में है, एंड दैट इज रिटन इन द सेक्शन 16 ऑफ द निगोशियबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881. तो एंडोर्सर डज नॉट स्पेसिफाई द नेम ऑफ द एंडोर्सी. यहाँ पर एंडोर्सर जो है वो नाम वाम नहीं लिख रहा है एंडोर्सी का. ठीक है, विद द इफेक्ट दैट इंस्ट्रूमेंट एंडोर्स इन ब्लैंक बिकॉज पेबल टू द ब्यूरर सब्जेक्ट टू द प्रोविजन एज रिगार्ड टू द क्रॉस चेक. तो यहाँ पर जो एंडोर्सर है ही इज ओनली राइट हिज नेम, एंड जो एंडोर्समेंट हो रहा है इसको हम कहेंगे कि इट इज इन ब्लैंक, एक ब्लैंक है, खाली है. और इंडोर्सर जो है वो कोई भी नाम स्पेसिफाई नहीं करेगा इंडोर्सी का. विद द इफेक्ट दैट एन इंस्ट्रूमेंट इंडोर्स्ड इन ब्लैंक बिकम पेबल टू द बियरर, ताकि ये बियरर को पेबल हो जाए. तुम लोगों को बियरर का कॉन्सेप्ट पता है ना, कि जिसके पास पाया जाएगा वो इंस्ट्रूमेंट उसी को पेमेंट कर दिया जाएगा. तो ये बियरर में कन्वर्ट करने का तरीका है. अगर आपने उसमें नाम लिख दिया तो दैट विल बिकम द रिस्ट्रिक्टेड वन, राइट? That is going to endorse to that person only. So, यहाँ पर वो bearer बन पाए, वो endorsement, वो जो instrument है, that will convert into the bearer. That's why this endorsement is done in a blank form. Only the signature of the endorser will be there. So, I guess this point is clear to all of you. यहाँ तक समझ में आया? Okay. अब यहाँ पर देखिए, ठीक है? For example, if a check is payable to X or order, ठीक है? X को order पे pay कर रहे हैं हम यहाँ पर check. And as merely signs on its back, मतलब वो उसने back पे merely ही signs, just endorse, such endorsement is called endorsement in blank. So only sign is there, so that's why that endorsement is called endorsement in blank. इस तरीके के जो endorsement होते हैं, that make its bearer check, which may be further negotiated by mere delivery. तो ये जैसे bearer check के किस स्टेज केस में क्या होता है, जिसके पास चेक होता है उसी को पैसे पेमेंट हो जाते हैं, पता है ना तुम लोगों को? इट इज अ वन ऑफ द, ये बहुत ही इनसिक्योर टाइप ऑफ निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होता है. क्योंकि अगर ये कहीं भी गिर गया, अगर ये कहीं पर भी चेक गिर गया, तो द पेमेंट जो होगा वो किसी और को चला जाएगा. बट आजकल क्या होता है, अकाउंट पे ही चेक, आप लोगों ने देखा होगा, जहां पर आपका अकाउंट में ही वो पैसा क्या होता है, डिलीवर होता है, या ट्रांसफर होता है ना, नॉट डिलीवर, इट विल बी ट्रांसफर, ट्रांसफर होता है. सो ये ब्यूरर चेक की वजह से जो ये ज्यादातर जो एंडोर्समेंट इन ब्लैंक होता है, दैट इज इन द सिचुएशन ऑफ द ब्यूरर चेक. सो आई गेस दिस पॉइंट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू, व्हाट इज द हैपन इन द एंडोर्समेंट इन ब्लैंक, क्लियर है? यस मैम. यस मैम. ओके ओके. सो फॉर फर्दर निगोसिएशन इट इज डन, द एंडोर्समेंट इन ब्लैंक, इन पेमेंट कैन नॉट बी मेड एट द काउंटर ऑफ द बैंक इवन इफ इट इज एंडोर्स्ड इन ब्लैंक. तो यहाँ पर जो एंडोर्समेंट होगा, वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड इट इन द एंडोर्समेंट इन फुल. अब ये एंडोर्समेंट इन फुल क्या है, ठीक है? सो इफ इन एडिशन टू हिज सिग्नेचर द एंडोर्सर एड्स द डायरेक्शन टू पे द अमाउंट मेंशनड इन द इंस्ट्रूमेंट और टू द ऑर्डर ऑफ अ स्पेसिफाइड पर्सन, द एंडोर्समेंट इज सेड टू बी एंडोर्समेंट इन फुल, एंड दैट इज बेसिकली मेंशनड इन द सेक्शन 16. इसको भी सेक्शन 16 में मेंशन है, ये इंस्ट्रूमेंट इनिगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881 के. सो व्हाट इट इज सेइंग बेसिकली, कि अगर सिग्नेचर के साथ, इट इज सेइंग एडिशन विद द सिग्नेचर, इफ इन एडिशन टू हिज सिग्नेचर द एंडोर्सर्स एड्स द डायरेक्शन, इवन द एंडोर्सर इज एडिंग द डायरेक्शन that how they are going to paying the amount, how they are going to pay the amount and mentioning to in the instrument to an order of the specified person whom they are going to endorse, as well as there is a, that is known as endorsement in full. ठीक है, if in the above, अगर हम इस illustration में देखें, तो X adds the word pay to Y
और पे टू वाई और ऑर्डर, अगर ऐसा कुछ भी लिखा होता है, इस इंडोर्समेंट को हम कहेंगे इंडोर्समेंट इन फुल. सो हेयर द नेम ऑफ द इंडोर्सी इज ऑल्सो मेंशन. ठीक है, जो इंस्ट्रूमेंट होगा विल देन बी पेबल टू वाई और हिज ऑर्डर एंड विल नेसेसिटेट एंड द इंडोर्समेंट बाई वाई टू इट फॉर द निगोसिएशन. हेयर व्हाट द मीनिंग ऑफ द निगोसिएशन इंडोर्समेंट एंड फुल, लिखिए मैं आपको दिखाती हूँ. इंडोर्समेंट एंड फुल का मतलब क्या हुआ, ब्लैंक का मतलब क्या हुआ, दीज आर द इम्पोर्टेंट पॉइंट. सो in the situation of the first instrument, either this is the instrument and only in the back there is the signature, right? So in the case of the signature only, this endorsement will be become the bearer, and this is basically possible in the bearer check. Here if you are basically transferring this, अगर आप इस इंस्ट्रूमेंट को जिसको भी ट्रांसफर कर रहे हो, जैसे मान लीजिए एक्स को, अब एक्स जो है अगर ये वाई को ट्रांसफर करेगा तो ये पेमेंट वाई को चला जाएगा. सो दिस इज ब्लैंक एंडोर्समेंट. हियर इट इज अकॉर्डिंग टू द गिवन टू द ऑर्डर ऑफ एक्स, बट द नेम इज नॉट मेंशन दैट इट इज गोइंग टू बी गिवन टू द एक्स ओनली. मतलब एक्स के बारे में भी यहाँ कुछ लिखा हुआ नहीं है. द ओनली थिंग विच इज देयर दैट इज द सिग्नेचर. So this is blank endorsement. This one is the blank endorsement. And in the next situation, see, कि देखिए ये आपका मान लीजिए कोई चेक है और इस चेक पे आपने यार साइन किया और आप जो पेमेंट कर रहे हो आप एक्स को पेमेंट कर रहे हो. यू आर मैंशनिंग द नेम ऑफ द एक्स. नाउ इन दिस सिचुएशन इफ देयर इज अ सिग्नेचर ऑफ द पर्सन एंड द नेम ऑफ द एंडोर्सी इज रिटन, अब ये जो एक्स, ये जब भी निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट दिया जाएगा तो निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट किसको दिया जाएगा, एक्स को दिया जाएगा. अब ये एक्स के ऊपर डिपेंडेंट है कि एक्स जो है ये वाई को दे, और फिर अब वाई के ऊपर डिपेंडेंट है कि वो जेड को देता है. क्या करता है, दैट विल बी द कंडीशन, दैट विल बी द सिचुएशन ऑफ एक्स. मतलब ये एक्स रिस्पॉन्सिबल होगा इस चीज के लिए. ठीक है, एंड दिस इंस्ट्रूमेंट इज ओनली गोइंग टू गिवन टू एक्स. एक्स को ही ये क्या मिलेगा, आपको इंस्ट्रूमेंट मिलेगा. लेकिन इन द फर्स्ट सिचुएशन there is no, there is nothing mentioned in the instrument, only signature is there, so that can be given to y as well, that can be given to z as well. So here this is given to x only, but here this instrument is not going to given to anyone because there is only signature. So I guess instrument in full and endorsement, blank endorsement, both thing is clear to all of you. Clear ho gaya sabko? Yes, Ashutosh. मैम इंडोर्समेंट इन फुल एज लाइक कहें तो स्पेशल इंडोर्समेंट का केस रहा क्योंकि उसमें भी तो मैम नाम मेंशन ही रहता है कि इस पर्सन को ट्रांसफर करना. नहीं, यहाँ पर ठीक है, मैं चीजें बताऊंगी थोड़ा आपको. स्पेशल इंडोर्समेंट भी ठीक है, यस. यहाँ पर बस याद रखना है ब्लैंक और फुल इंडोर्समेंट में ये डिफरेंस है कि ब्लैंक में सिर्फ सिग्नेचर है, वो किसको दिया जा रहा है, वो बियरर बन गया है. ठीक है, सेकेंड में नाम मेंशन है, लेकिन यहाँ पर सॉरी रिस्ट्रिक्शन इज नॉट देयर कि ओनली दिस इज गोइंग टू पे टू द एक्स. फर्स्ट वन में यहाँ पर सिर्फ एक्स को ही मिलेगा ये इंस्ट्रूमेंट, जब भी मिलेगा एक्स को मिलेगा. लेकिन अगर इसको बियरर बनाना चाहता है तो एक्स अब क्या करेगा, साइन करके जेड को दे सकता है. तो दैट कैन बी पॉसिबल, बट हियर द फर्स्ट इंडोर्सर इज गोइंग टू गिव दैट टू ओनली टू द एक्स ओनली, बट इन द फर्स्ट सिचुएशन देयर इज नथिंग मेंशन, राइट. यस, बिल्कुल आपका जो पॉइंट है सही है कि इट इज लाइक द स्पेशल एंडोर्समेंट. ओके, सो इंडोर्समेंट एंड फुल की मैं बात कर रही थी. तो इफ इन द एडिशन टू हिज सिग्नेचर द इंडोर्सर एड द डायरेक्शंस टू पे द अमाउंट मेंशन टू द इंस्ट्रूमेंट और इट इज रिटन द ऑर्डर ऑफ एंड द पर्सन्स नेम, स्पेसिफाइड जो पर्सन है उनके बारे में भी आप लिखिएगा. जैसे कि अबव इलस्ट्रेशन में यही चीज था कि x जो है एट द वर्ड पे टू y, ठीक है, द पे टू y और ऑर्डर, सच इंडोर्समेंट इज बेसिकली इंडोर्समेंट एंड फुल. अगर हम इंस्ट्रूमेंट विल देन बी पेबल टू y, मतलब अगर x जो है वो y को पे करना चाहता है, so that can be endorsed, that can be basically negotiated and endorsement can be done. So ऐसा नहीं कि full endorsement में आप further endorsement नहीं कर सकते, you can do it, but the name is specified by the drawer or the endorser. ठीक है, नाम specified रहेगा. And endorsement अगर हम blank की बात करें, that may be converted into endorsement in full. उसको भी हम endorsement in full में convert कर सकते हैं. कैसे endorsement in full में convert करेंगे, हम यहाँ पर नाम लिख देंगे. जैसे कि मान लीजिए कि अगर वो बियरर में है, अगर वो किसी को मिलता है, तो दैट पर्सन कैन राइट द नेम ऑफ द नेक्स्ट निगोसिएशन जिसको किया इंडोर्स किया जा रहा है, उसका नाम लिख देगा. तो वहां से वो इंडोर्समेंट एंड फुल कहलाना शुरू हो जाएगा. ठीक है,
So the holder of the negotiable instrument endorsed in blank may, without signing his own name, by writing above the endorser's signature a direction to pay to any other person, convert the endorsement blank into endorsement in full. So that can be converted. So I already told you about it. Next one is the conditional endorsement. What will be happen in the conditional endorsement? If the endorser of the negotiable instrument by express word in the endorsement make his liability or the right of the endorsee to receive the amount due thereon depend on the happening of specified event. When the event or conditions are mentioned at the time of the endorsement. I guess in the negotiable instruments, we already discussed that what are the various conditions that can be given. Yaad hai kuch? Jo hum log ne conditions discuss kiya tha. Ki ye condition hoga, so when then we are going to make the payment. And I told you that some conditions are very much unspecified because of that. जैसे कि एक लिख रहा है कि भाई एक्स लिख रहा है कि भाई जब मेरी सेकेंड मैरिज हो जाएगी देन आई एम गोइंग टू पे यू द अमाउंट एंड इट इज नॉट इवन पॉसिबल इन दिस टाइम तो डेफिनेटली द पेमेंट कैन नॉट बी डन राइट तो कंडीशन वाला याद होगा तुम लोगों को तो यहाँ पर कंडीशनल एंडोर्समेंट में क्या है कि किसी इवेंट के होने पर वो एंडोर्समेंट होगा दैट इज द कंडीशनल एंडोर्समेंट एंड दैट इज रिटन अंडर द सेक्शन 52 ऑफ निगोशियबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881 अब यहाँ पर क्या क्या चीजें दिखिएगा मैं फिर से इसको एक बार बताऊंगी कि he may make his liability on the instrument conditional on happening of particular event. He will not be liable to subsequent holder if the specified event does not take place. यहाँ पर जो conditional endorsement होता है उस conditional endorsement में बहुत ज्यादा risk है क्योंकि जब तक वो event fulfill नहीं होगा the endorsement cannot be done. है ना So, ऐसे सिचुएशन को द एंडोर्सी इन सच अ केस कैन शू द अदर पार्टीज टू इंस्ट्रूमेंट इवन बिफोर द पर्टिकुलर इवेंट टेक प्लेसेस तो यहाँ पर जो आपके एंडोर्सी हैं जिनको मिलना था वो चेक या फिर पेमेंट जिनको मिलना था अगर वो चाहें तो वो उस पार्टी को सू कर सकते हैं उस इवेंट के टेक मतलब होने से पहले ठीक है सो ही मे मेक द सेकेंड पॉइंट है ही मे मेक द राइट ऑफ द एंडोर्सी ऑफ द इंस्ट्रूमेंट कंडीशनल ऑन हैपनिंग ऑफ अ पर्टिकुलर इवेंट फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि पे सी इफ ही रिटर्न्स फ्रॉम मुंबई द सी गेट्स द राइट टू रिसीव पेमेंट ओनली ऑन द हैपनिंग ऑफ अ पर्टिकुलर इवेंट यानी कि यहाँ पर राइट आप दे रहे हो एंडोर्सी को कि इंस्ट्रूमेंट में कंडीशन लगा के आप राइट दे रहे हो कि अगर वो पर्टिकुलर इवेंट होगा तब आपको ये इंस्ट्रूमेंट मिल जाएगा अब यहाँ क्या कंडीशन लगा है देखो कि सी को पे सी मतलब ये सी को मिलेगा लेकिन तभी मिलेगा इफ ही रिटर्न्स फ्रॉम मुंबई अगर वो मुंबई से आ जाता है तो यानी कि द कंडीशन इज एप्लीकेबल इन द केस ऑफ द एंडोर्समेंट दिस कम्स अंडर द कंडीशनल एंडोर्समेंट यहाँ पर जो एंडोर्सर होगा निगोशियबल इंस्ट्रूमेंट का वो अपने वर्ड्स को एक्सप्रेस करेगा एंडोर्समेंट के टाइम पे अपनी लाइबिलिटी मानेगा और राइट देगा एंडोर्सी को कि वो अमाउंट को रिसीव करे लेकिन जो अमाउंट वो रिसीव करेगा वो तभी उसको मिलेगा when there will be the specified event happened यानी कुछ ऐसा स्पेसिफाइड इवेंट अगर होगा तभी वो अमाउंट जो है वो मिलेगा तो इन सच सिचुएशन कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ इवेंट कभी होगा ही नहीं तो जस्ट इमेजिन कि अगर वो इवेंट होगा नहीं तो उसको पेमेंट नहीं मिलेगा इसका मतलब तो ऐसे केस को हम बोलते हैं कंडीशनल एंडोर्समेंट अब यहाँ पर एंडोर्सर के पास कुछ सच एंड एंडोर्सर गेट्स द फॉलोइंग राइट अब यहाँ एंडोर्सर के पास क्या राइट है He make his liability on the instrument conditional on happening of the particular event. वो liability लेता है, but he is not liable for holder of a specified event does not take place. ठीक है? लेकिन वो liable नहीं है अगर वो कोई specified event नहीं होता है. तो ऐसे case में endorsee जो है वो चाहे तो case कर सकता है. Liable हो ना हो, लेकिन the endorsee can be make the case because that event is never going to be happen. So how you are not going to make the payment in short? तो यहाँ पर एंडोर्सी हैव राइट टू बेसिकली डू द केस और सू द एंडोर्सर ही मे मेक्स द राइट ऑफ एंडोर्सी ऑफ द इंस्ट्रूमेंट कंडीशनल ऑन द हैपनिंग ऑफ पर्टिकुलर इवेंट यहाँ पर कुछ राइट है एंडोर्सी का इंस्ट्रूमेंट पे कब किस तरीके से राइट उसको मिलेगा जैसे कि जब सी आएगा पे सी मतलब सी को पे करो बट वेन ही विल रिटर्न फ्रॉम मुंबई
So this is conditional endorsement when in the time of the endorsement you are writing some condition, and after fulfilling that condition or event, the payment can be done to the endorsee. So in that situation, this is something, some events can never be happen. So aise case mein liability ya endorser ki hi hogi. The liability is of endorser, and even the endorsee can sue the endorser because event is not going to be happen. Right? Clear ho gayi baat, samajh mein aaya? Yahan tak clear ho gaya? Yes, conditional? Okay. So next one is the restrictive endorsement. अच्छा यहाँ पर एक चीज देखने वाली चीज है कि जो कंडीशनल एंडोर्समेंट है डू नॉट मेक द इंस्ट्रूमेंट नॉन ट्रांसफरेबल. मतलब कंडीशनल जो एंडोर्समेंट है वो ऐसा नहीं है कि वो इंस्ट्रूमेंट को नॉन ट्रांसफरेबल में कन्वर्ट करता है, लेकिन हाँ इस तरीके का एंडोर्समेंट जनरली यूज नहीं होता. मीन्स बाय पुटिंग द कंडीशन सच काइंड ऑफ एंडोर्समेंट आर नॉट बेसिकली जनरली यूज इन द कंट्री. Now the next one is the restrictive endorsement. And in this situation, what will be happen? Generally, koi endorsee hai of a negotiable instrument is fully competent to negotiate it further. But Section 50 permits restrictive endorsement, which take away the negotiability of such instrument. Acha, what is the meaning of negotiation? Aap log ko negotiation ki baat karte, everyone knows that it is the meaning of bargaining. Ko hum kehte negotiate karna hai na, bargain karna, conditions lagana, right? So here in the restrictive endorsement mein kya bola ja raha hai ki once endorser is going to pass that instrument to the endorsee, it doesn't mean that it is not transferable. Yes, definitely the endorsee can transfer it for the further negotiation, that can be done, but yahan par restrictive endorsement mein jo aapka endorsement hai, aapka negotiation hai, uske upar restriction laga diya jayega, control karna शुरू किया जाएगा. यहाँ पर एंडोर्समेंट में कुछ वर्ड्स एक्सप्रेस होंगे. द एंडोर्समेंट मे बाय एक्सप्रेस वर्ड्स रिस्ट्रिक्ट और एक्सक्लूड द राइट टू नेगोशिएट और मे मियरली कंस्टिट्यूट द एंडोर्सी एंड एजेंट टू एंडोर्स. ठीक है, द इंस्ट्रूमेंट और रिसीव इज कंटेंट ऑफ एंडोर्सर ऑफ सम स्पेसिफाइड पर्सन. इस तरीके का जो इंस्ट्रूमेंट होगा यहाँ पर कंटेंट मेंशन होगा. Such an endorsement prohibits further endorsement. बस यहाँ पर याद रखेगा, when you are not able to do the endorsement all the time, there is some restriction which is put on the particular instrument and it will not further transfer to any other person. Example में देखिए, if B endorses an instrument payable to bearer as follows, the right of C to further negotiate is excluded. यहाँ पर B endorse कर रहा है, लेकिन सी जो है उसको निगोशिएशन का फर्दर राइट जो है वो नहीं मिल रहा है. पे द कंटेंट टू सी ओनली, हाउ इट कैन बी रिटर्न. पे द कंटेंट टू सी ओनली, सी से यूज करेगा, पे सी फॉर माय यूज, पे सी और ऑर्डर फॉर द अकाउंट ऑफ बी एंड द विदन मस्ट बी क्रेडिटेड टू सी. सो हियर द कंडीशन इज अप्लाई दैट आइदर द पर्सन द सी हु इज द पे ऑफ दैट पर्टिकुलर एंडोर्समेंट दैट इंस्ट्रूमेंट, that person is not going to negotiate it further. उसको further negotiate किया ही नहीं जा सकता है. B जो है वो endorse कर रहा instrument को जो payable है bearer को, the right of C further negotiated is excluded. मतलब C के पास का right B ने बिल्कुल खत्म कर दिया. और कैसे खत्म किया है, इसमें लिख दिया है कि contents of C के लिए, अब C is not going to pass it to D or A. Pay C for you my use, सिर्फ C को ही देना है. सी जो है वो उसका उसको मिलेगा पैसा किससे, अकाउंट बी के अकाउंट से. तो बी यहाँ एंडोर्सर है और विद इन मस्ट क्रेडिटेड टू सी, जो पैसा मिलेगा वो सिर्फ सी को मिलेगा. तो हियर द फर्दर एंडोर्समेंट इज बेसिकली रिस्ट्रिक्टेड. आई गेस दिस पॉइंट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू. दिस पॉइंट इज क्लियर. नाउ द बी इज द एंडोर्सर, ही इज रिस्ट्रिक्टिंग दैट सी इज नॉट एबल टू डू द फर्दर निगोसिएशन और फर्दर ट्रांसफर द इंस्ट्रूमेंट. So I guess this point is clear to all of you. In the case of restrictive endorsement, what can be done? Yes, ma'am. Clear? What about the others? Yes, Amitesh? Amitesh? This point is clear to you? Yes, ma'am. Achha, batana zara mujhe what I told you in the restrictive endorsement. Amitesh, tell me about it. Bilkul. मैम इन बिल्विड डॉक्यूमेंट में मैम सी मतलब एक्स वाई को दे सकता है. मैम ट्रांसफर टू एनीबॉडी.
in the restrictive endorsement, always remember that restrictive endorsement jab bhi hoga, mute yourself, Amitesh. In the case of the restrictive endorsement, let me clarify you, like this is an instrument and here you are writing this word. You signed and you write pay the content to see only. So such kind of statement will be used in the case of the restrictive. Now the C is not able to endorse it or transfer it to D. Aayi baat samajh mein? Ye clear ho gaya? So here the point is specified that the C is restricted to endorse that instrument further. The negotiation is not going to be done. So this is restrictive endorsement. Clear? But when there is a word which is used like this, pay C. So if this statement will be written, it is not a restrictive endorsement because now C is basically going to make the, going to endorse it to B. But when the point and the statement will be written like in this form, pay the contents to C only, matlab sirf C ko milega. Second, pay C for my use. Mere use ke liye sirf C ko pay karo. Theek hai? Pay C or order for the count of B. Matlab B ka count se order hai ki sirf C ko pay karna hai. The within must be credited to C. To sirf C ke account mein paise credit honge. So agar is statement ko humne use kar liya, to yahan par aapka condition change ho jayega. These become the restrictive condition. Restrictive aapke sare ye conditions hain aur yahan par C jo hai further negotiate kar sakta. Lekin agar wahi endorsement ke time pe unhone sirf likha pay C, sirf C ko pay karo, pay C only nahi likha hai, likha pay C, C ko pay karo. Ab yahan par further negotiation can be possible. Pay C values in account of X bank, C ko pay kijiye in account X ke account se in value of account of X, then that will be even not the restrictive endorsement. ठीक है, जहां पर endorser ने specifically restricted नहीं किया negotiability of the instrument, the negotiability of the instrument is not restricted by omission of word or order. Section 52 कहता है, और ऐसे situation में आपका restrictive endorsement नहीं होगा. I guess the point is clear to all of you. Yes, ma'am. Okay, so in the next class, we are going to understand about the endorsement, stance, recourse, and the facultative endorsement. What are these two terms? I am going to elaborate it in the next class. And after that, now I am just thinking that we are going to do some questions over this because some students are very much confused in this topic. So I just want to do some questions and some practice work we are going to do from this chapter endorsement. But I guess this point is clear to all of you. Point clear ho gaya na? Yes, ma'am. Okay, so we are going to start, we are going to do it in the next class, whatever is left. And after that, we are going to start international basel from the next class only. Okay, so see you all in the next class. Anyone, any doubt? No, ma'am. Okay. See